करता हूँ, इसको ऐसे डाल देता हूँ और इसके ऊपर से हाँ हाँ, ये क्या, ये तो यहाँ भी आ गया। अब क्या करूँ, आइडिया। पॉपकॉर्न, वाह। अब इनके ऊपर से चला जाता हूँ। हो, ये बहुत गंदा है। आइडिया। मैं पानी चला देता हूँ। हाँ, बिल्कुल सही। अब ठीक है, लेकिन इतना पानी, यहाँ भी पानी। हाँ, मेरे रूम में भी पानी हो गया। अब क्या करूँ? हाँ, ये क्या? ये तो शार्क है। लेट जाता हूँ। शार्क से डर लगता है। सब ठीक हो गया। बिल्कुल सही। फाइनली सब ठीक है। ओहो, अब ये भूकंप कैसा? अब क्या हो गया? हाँ, ये क्या हो रहा है? ओहो, देखता हूँ। ये तो पानी ही है। इसके अंदर क्या होगा? देखता हूँ। अभी देखना फिशिंग रॉड से क्या क्या निकालता हूँ। क्या है? इसमें क्या होगा? ये क्या? मुझे डर लग गया। बहुत भयानक था। एक बार और ट्राई करके देखते हैं। अब क्या होगा? जल्दी। हाँ, ये क्या है? ग्रीन कलर का एग। फिश। कितनी सुंदर है। बिल्कुल सही। कितनी प्यारी लग रही है।